वालेकुम, मैं हूं मिर्शाद और आप देख रहे हैं बुरी चैनल। और आज मैं अनबॉक्सिंग करूंगा मिनीसो स्पीकर D39F की। तो अभी हम लोग इस पैकेज को ओपन करते हैं। तो इसकी पैकेजिंग बहुत अच्छी है और मैं अभी इसे खोल रहा हूँ। ये तो जब आप इसका ऊपर से उतारेंगे तो इसकी जो बॉक्स है वो कुछ इस तरह का दिखेगा। तो जो ये स्पीकर है ये वायरलेस है, इसमें ऑक्स है और ये ऑक्स है। तो लेट्स ओपन दिस पैकेज। और ये 2 कलर्स में अवेलेबल है, रेड एंड दिस। और ये जो है ये बहुत ही प्यारा कलर लग रहा है और ये बहुत प्यारा कलर है। तो इसका ये यूँ होगा। तो यहाँ पे इसकी इंस्ट्रक्शंस हैं और बिकॉज मैंने कहा था कि ये चार्ज होता है तो उसकी वजह से ये उसकी डाटा केबल है। तो ये इस तरह का होगा साइड पे, जिसमें इसका ये इंस्ट्रक्शन और ये डाटा केबल होगी। ये डाटा केबल ये यूँ ब्लैक कलर की है और ये स्पीकर है। ये स्पीकर बहुत ही देखने में प्यारा लग रहा है, क्यूट सा है। और इसकी जो है शेप है वो रेक्टेंगल है और ये बहुत ही क्यूट लग रहा है, छोटा सा। और यहाँ पे ऑक्स के लिए, ये चार्जिंग के लिए। और उसके अलावा इसमें ये इंस्ट्रक्शन है। ये आप जब इसको यूँ देखेंगे, ये वैसे आप जब इसको खोलेंगे आपको लगेगा कि ये चाइनीज़ में या आपके किसी काम का नहीं है, लेकिन ये है। ये अगर आप इसको बैक साइड से खोलें तो ये इंग्लिश में भी लिखा हुआ है। तो ये बहुत ही अच्छा स्पीकर है। इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छी है। इसकी जो साउंड है वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ एंड लाउड है। तो मैं ज़रूर कहूँगा कि आप इसको बाय करें और ये बहुत ही क्यूट है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। और मेरे दोनों चैनल को सब्सक्राइब कर दें, एक बुनीश गेमिंग, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और थैंक्स, दोनों चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मेरी इस वीडियो को लाइक कर दें, सारी वीडियोज़ को लाइक कर दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।